नमस्ते दोस्तों। चलिए देखते हैं आज हमारे पास कौन सी गाड़ी है। आज हम जो गाड़ी करने वाले हैं वो है अशोक लेलैंड की 3118 गाड़ी, जिसका चेसिस नंबर जो रहेगा वो लेफ्ट साइड के टायर है उसके पीछे बाजू में रहेगा, और इसका प्लेट जो रहेगा वो उसी साइड में है, जो पीछे का टायर है उसके पीछे बाजू में है। तो चलिए वीडियो में देखते हैं, आपको लोकेशन समझ में आ जाएगा। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो ये चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।